morning children, I am Nirmala Singh welcoming you. Today I will teach you English. Sound of vowels I D. तो आज मैं बच्चों आप लोगों को इसके पहले बच्चों मैं आप लोगों को आई के वावेल्स आई के विषय में बताई थी। आज मैं आपको आई और डी लगा करके कौन से वर्ड एक वर्ड बनता है उसको बताने जा रही हूँ। तो यहाँ देखिए आई डी, फिर यहाँ आई डी, आई डी, आई डी, आई डी। इसके आगे जस्ट आगे इसके पहले मैं एक लेटर लिखूँगी जिससे कि एक वर्ड बन जाए। तो आज देखिए ये है आई डी के आगे डिड, डी, यहाँ हमने क्या लिखा है डी, तो ये बन गया है डिड। फिर यहाँ लिखा है आई डी के आगे एच, तो ये बन गया है हिट। ये देखिए आई डी के आगे हमने लिखा है के, तो यहाँ बन गया है किड। यहाँ देखिए आई डी के आगे हमने लिखा है यहाँ यल जोड़ा है, यहाँ यल, तो ये बन गया है लिड। फिर यहाँ देखिए आई डी के आगे हमने लिखा है यम, तो ये बन गया है मिड। मतलब ऐसे ही जितने भी बुक में आपके वर्ड दिए गए हैं उसको जोड़ करके एक जो है वर्ड बनाना है आपको। और ऐसे ही आप मिला मिला के डिड डे, हिट डे, किड डे, लिड डे, मिड डे, ऐसे ही बुक में आप डेली मतलब एक्सरसाइज के रूप में आप उसको करेंगे और पढ़ते जाएंगे। तो जिससे पढ़ने के बाद आपको एक अभ्यास भी होगा उसका कि कैसे पढ़ा जाता है, बोलने का भी अभ्यास होगा और पढ़ने का भी होगा। तो इसको आप बेटा अपने बुक से देख करके करते रहिएगा। थैंक्स।